हे गाइस, वेलकम टू अनदर ब्लॉग। आप सभी को स्वागत करता हूँ मेरे इस चैनल के माध्यम से। और आई होप यू गाइस टोटली फाइन एंड सेफ। सो मैं आज तैयारी के साथ देख रहा हूँ। मैं आज एक बाइक लिया था, 1 महीना हो चुका है उसका सर्विस करने के लिए। उन लोग बोला था कि 1 महीना हो जाएगा। 1 महीना नहीं, 500 हो जाएगा, 500 किलोमीटर। तो तुम आ सकते हो। तो 500 हो चुका है, आप लोग देख सकते हो। तो जुड़े रहें मेरे साथ। और मैं कुछ तैयारी वगैरह कुछ कर लेता हूँ, फिर निकलते हैं। ये वाला बाइक लिया था। वाला वीडियो में देखा था, जो मैं चेस्ट माउंट ऑर्डर किया था वो आज पहनने वाला हूँ, क्योंकि बाइक में राइड करना है तो चाहिए। और हेलमेट माउंट भी चाहिए, लेकिन मेरे पास तो फुल हेलमेट नहीं है, ये वाला हेलमेट है, इसलिए हेलमेट माउंट ऑर्डर किया था। हेलमेट माउंट ऑर्डर नहीं किया था, चेस्ट माउंट ऑर्डर किया था। तो वो पहन लेते हैं, फिर निकलते हैं। हम्म। सब लोग देख के हंस रहे हैं, क्योंकि अभी तो हंसने का टाइम है, वो मैं एक्सेप्ट कर लिया। जितना भी हंसना मर्जी है हंस लो सब, मैं वो एक्सेप्ट कर लिया। ओके, मैं बाइक स्टार्ट करूँगा। तो स्टार्ट करते हैं और निकलते हैं। Howdy. हाँ, कौन गया? छोड़ के लिए, फिर मैं चला गया। चलिए, नहीं। उसको छोड़ दिया और कहीं अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और बुरा लगे तो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, क्योंकि
मुझे इम्प्रूव करना, ना कि बुरा लगे तो मैं छोड़ दूंगा वीडियो करना, डिमोटिवेट हो जाऊंगा, ऐसा नहीं। तुम लोग अच्छा बुरा जो भी है बता सकते हैं, कोई बात नहीं। ठीक है भैया। देखो मेरा जो कॉन्फिडेंस है अभी अभी मैं कन्वेंस है, क्योंकि मैं पूरा फ्री हूँ कि मैं मतलब मेरे पीछे कोई नहीं है, आसपास कोई नहीं आ जाए मुझे तो मेरा बैटरी टोटल खत्म हो गया है मोबाइल का। तो पावर बैंक लेकर आया था, उसमें 4 मिनट बैठा है मुझे करना चाहिए। अरे कोई बात नहीं। फाइनली पहुंच चुका। सर्विस का एरिया अपने सामने कौन कर रही है। घंटा वेट करने के बाद अभी सर्विसिंग खत्म हुआ। बहुत टाइम वेट करना पड़ा क्योंकि अपॉइंटमेंट के बाद भी वेट करना, क्योंकि मेरे को टाइम दिया था 9:30। मैं 10:20 में यहाँ पर पहुँचा, इसलिए थोड़ा वेट करना पड़ा। क्या कर सकते हैं, तो हो गया, ये काम निपटा दिया। और मैं एक शॉपिंग मॉल जाऊँगा रिलायंस का, और कुछ सामान वगैरह लेंगे, उसके बाद चला जाएंगे। तो निकलते हैं यहाँ से। बारिश भी स्टार्ट हो गया, रेनकोट पहन लेंगे। सबसे पहले मॉल जाता है, वहाँ पर कुछ सामान लेना है वो ले लिया और आते हैं। कुछ खाया भी नहीं सुबह से, बस चाय पिया और कुछ नहीं। लेकिन वो काम निपटा के घर घर जाने के बाद
जो काम लेता रहता है। बस पहुंच चुका हूँ। बारिश स्टार्ट हो गया यार, बारिश इतना होगा, लगभग 1 महीने से भाई बारिश हो रहा है क्या यार। बस पहुंच गया, बस में कुछ सामान लेना और भाग जाना तुरंत। अभी टाइम हो चुका है करीब 2 बज गया है, तो अभी काम खत्म हो गया। लेस में कुछ लेना था वो खत्म करके पूरा सेटअप रेडी है, चलते हैं घर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। और वीडियो अच्छा लगा तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो।